नमस्कार, आप सभी का हमारे YouTube चैनल संदीप चौहान में स्वागत है। एक बच्चा बहुत परेशान था, प्रशांत कुमार, और प्रशांत कुमार जी चाहे थे कि इलाहाबाद हाई कोर्ट में हम आउट ऑफ 50 में से 49.4 की टाइप है और फिर भी क्वालिफाइड नहीं हुए। और क्या गलती हुई मुझसे, और मैंने 18 मिनट में टाइप कंप्लीट कर लिया था। प्लीज़ रिप्लाई कीजिए सर। देख लो, एआर में 500 वर्ड का पैसेज आता है, जिसमें से 25 की स्पीड की रिक्वायरमेंट होती है और 20 मिनट में टाइप करनी होती है। तो अगर हम 25 की स्पीड के लिए 20 मिनट टाइप करते हैं तो 500 वर्ड आते हैं। परंतु कंसेप्ट यहाँ ये है, इन्होंने 18 मिनट में टाइप कर लिया था। भाई 18 मिनट में कर लिया था, बहुत अच्छी टाइप थी, परंतु इनके साथ जहाँ तक हमें लगता है इनके साथ मिस्टेक ये हुई है, इनके जो वर्ड थे वो वर्ड इनसे स्टिफ हो रहे हैं, बीच बीच में। भाई यदि आपके वर्ड स्टिफ हुए हैं तो आपके साथ समस्या जरूर आई होगी। भाई इन्होंने लिखा है, क्या गलती हुई है मुझसे सर? भाई आपसे जो शब्द है टाइपिंग करते समय वो गलत जरूर हो जाए, भाई शब्द यौन जरूर हो जाए पर उसे स्टिप नहीं करना। भाई यौन जरूर कर सकते हो, गलत जरूर कर सकते हो, पर उसे स्टिप नहीं करना है, ये कंडीशन होती है। ऐसी में एएसआई वाले बच्चों आपको ये भी यही बताता हूँ कि जो वर्ड है उन्हें स्टिप नहीं करना है, और भली सी आप गलत जरूर कर दो, एक्यूरेसी पर असर पड़ सकता है, परंतु शब्द स्टिप नहीं करने हैं। भाई इन्होंने ये बता रहे हैं हमारे आउट ऑफ 50 में से 49.4 है जो टाइपिंग है इनकी इलाहाबाद एआर में, वो 50 में से 49.4 है, फिर भी क्वालिफाइड नहीं हुए। भाई क्वालिफाइड का यही रीजन है, जो आपने टाइप करी है उसमें जो शब्द हुए हैं वो स्टिफ हो रहे हैं। भाई हमें यही लगता है कि जो आपने टाइप करी उसमें स्टिफ शब्द हो रहे हैं, जिसकी वजह से आप क्या हो रहे हैं, डिसक्वालिफाइड हो रहे हैं। मैं आपको एएसआई वाले बच्चों आपको ये भी बताता हूँ कि शब्द स्टिप नहीं करने हैं, वर्ड स्टिप नहीं करने हैं, भले से गलत जरूर हो जाए। तो आज हमने इंट्रो बताया है, प्रशांत कुमार जी बहुत परेशान हो रहे थे कि सर हमें रिप्लाई कीजिए सर। तो सर भैया आपकी यही परेशानी यही होगी, शब्द स्टिप हो रहे होंगे जिसकी वजह से ये समस्या आई है। तो सही बच्चों से अनुरोध करता हूँ या बताता हूँ, सलाह देता हूँ कि सभी बच्चे शब्द स्टिप ना करे, टाइपिंग करते समय गलत जरूर बन जाए, कोई परेशानी नहीं है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।